जस्ट आई एम मूविंग टुवर्ड्स माय अंकल हाउस। तो वैसा ही आज का दिन का शुरुआत है मेरा इस ब्लॉग का। बस इसी तरह आज के ब्लॉग आप लोग को दिखाने की कोशिश करूँगा। अभी मैं अंकल के घर जा रहा हूँ, थोड़ा सा काम है, फिर से वही हमारे कम्युनिटी की, मतलब टाइट कम्युनिटी। टाइट है ना? अरे साहब लूज हमको चलता भी नहीं है। गुड। मेरे जो सरनेम है टाइट, ये असम की एक ट्राइब्स कम्युनिटी है। 2023 जनवरी महीने के 27, 28, 29 में हमारी टाइट कम्युनिटी के एक बड़ा सा कॉन्फ्रेंस होने वाला है। इट्स अ काइंड ऑफ हेरिडिटी कॉन्फ्रेंस, ये आप क्या बोलूँ अभी। ओपन का मतलब वही अपने जितना भी क्या बोलूँ उसको, गोत्र, जो टाइट गोत्र होता है ना, जितने भी लोग हैं हमारे आसाम में या इंडिया में, सब मिलकर अपने आप का मतलब जितना टाइट का गोत्र है या जितना फैमिली है, टाइट सरनेम वाला जितना भी फैमिली है, सब मिलके बस अपने आप को एक पहचान के या अपने जो वंश है, वंश को फिर से जोड़ने की कोशिश करने वाले एक टाइट ओपन यानी कि टाइट कम्युनिटी कॉन्फ्रेंस है। उसके लिए, उस कॉन्फ्रेंस के लिए हम लोग भी थोड़ा बहुत काम कर रहा हूँ। उसी में से मैं और मेरा अंकल और एक हमारा भाई है, छोटा भाई है, हम लोग थीम सॉन्ग है ना, एक कॉन्फ्रेंस के थीम सॉन्ग के लिए काम कर रहा हूँ। वो थीम सॉन्ग के लिए मैं बस गुगामुख जा रहा हूँ, उधर इधर भाग रहा हूँ, थोड़ा बहुत म्यूजिक कंपोजर से भी बात कर रहा हूँ और ऐसे ही अलग अलग लोगों से बात कर रहा हूँ। बस उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन के लिए अभी जाना है मैं अंकल के घर। अच्छा चलिए प्लीज आइए। So just I'm moving towards my uncle home. Just we have to discuss some, technical parts and technical things that कि वो सॉन्ग कैसा बनेगा या किस तरह होगा, उसके बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, आज दिन की शुरुआत ऐसा ही हो रहा है मेरा, और आज दिन की पूरी मेरा जो डायरी है वो आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूँगा। What's time now? 8:20. It's a morning 8:20. So right from 8:20 to whole day, just I'm trying to show my diaries and my activities as a blogger. पब्लिक पुराने चेहरों से पक गई ली है, उनको चाहिए नया चेहरा। So guys, just stay tuned with me for today's, not only today's, for every days, but for today's vlog only, for the time being. So let's move. A few moments later. I can figure out why everything around me just feels so far away. I'm going round in circles, looking through my head now. Oh, I need someone right now. तो दोस्तों फाइनली मैंने कार वॉश करवा लिया, तो बच्चे लोग कर ही रहे हैं, हो जाएगा अभी। उसके बाद मुझे जाना है स्कूल से मेरे डॉटर को लेके आना है, फिर घर जाना है। मतलब अभी मैं सुबह से लेकर घर गया ही नहीं अभी तक। तो दोस्तों फाइनली कार वॉश करवा लिया, अभी मुझे तुरंत भागना है स्कूल की तरफ, क्योंकि स्कूल अभी छुट्टी होने वाले हैं। दोस्तों, जिंदगी एक सफर है, इस सफर में आपको स्वागत है। मेरा सफर वही मेरा घर है। मेरे इस सफर में आप मेरे साथ हो, आपके बिना ये सफर अधूरा है। तो दोस्तों ऐसे ही बने रहें मेरे साथ। I'm looking for fire. I wanna light up the sky tonight. Oh, I need a sign.
दोस्तों अभी मैं आया हूँ ये अपना टाउन का या सिटी का ये बाईपास है, बिल्कुल यहाँ पे दिखाई दे रहा है आप, वहाँ से स्टार्ट होता है, आप लोगों को मैं वीडियो में दिखाया थोड़ा बहुत अभी, और यहाँ से जाके फिर ये है रेलवे ओवरब्रिज और ये रोड जाके निकलता है चराई मुरिया। मतलब इस रूट का डिस्टेंस लगभग 12.51 किलोमीटर। और ये रोड स्टार्ट किया था, इसको मतलब ये बाईपास बनाना स्टार्ट किया था आई थिंक 2012 में, अभी जाके फिनिश हुआ। अभी कितना हो गया, 10 साल हो गया, मतलब 2022 में ख़त्म हुआ आखिर, मतलब बहुत लंबा समय लगा ख़त्म होने में। ये सुनने में आया है ये रोड ऑफिशियली ओपनिंग होगा 16 दिसंबर 2022, मतलब इसी महीने में, और 2 दिन के बाद ये रोड ओपनिंग होगा। देर से ही सही आखिर मतलब बन गया। बस अभी सिटी बाईपास सही रहेगा क्योंकि सिटी के अंदर, टाउन के अंदर बहुत भीड़ भाड़ रहता है, मतलब ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। अभी लखीमपुर आने वाले या लखीमपुर टाउन से जाने वाले कोई भी अगर जाना चाहता है तो फिर इस बाईपास से आराम से फ्रीली ये बाईपास से निकल सकता है। रेलवे ओवरब्रिज, यहाँ पे रेलवे ट्रैक है और ये वहाँ से आ रहे हैं, मतलब लखीमपुर टाउन के अंदर जो रेलवे स्टेशन है वहाँ से ये रोड कनेक्टेड है। दोस्तों अभी मैं आया हूँ बर्ड सेंचुरी, यहाँ पे ये देखो बर्ड्स बहुत है, बस क्या नज़ारा है, बहुत सही लग रहा है। बस थोड़ा सा ये मन की शांति के लिए इधर आया हूँ, अभी थोड़ा शाम के टाइम घूमने आया हूँ। थोड़ा बहुत रिपोर्ट किया, मतलब न्यूज़ की वजह से भी आया था मैंने, आप लोग को ब्रिज दिखाया, वो सिटी बाईपास आप लोग को दिखाया, बाईपास बन रहा है अभी 16 तारीख को ओपनिंग होने वाला है। सही, बहुत सही बात है, लेट लगा लेकिन अल्टीमेटली एंड ऑफ द डे हो गया, उसकी वजह से सभी खुश हैं, मैं भी खुश हूँ। यहाँ नहीं ना, यहाँ आने से ना मन को शांति मिलता है बहुत, इसकी वजह से मैं थोड़ा शाम को आता हूँ, सनसेट देखने को भी मिल जाता है। और बस आसपास इतना बर्ड्स है ना, यहाँ पे बर्ड्स की आवाज़ जो है ना वो बस दिमाग में सही लगता है मुझे, इसलिए मैं बस थोड़ा यहीं पे बैठने आया हूँ अभी, थोड़ा यहीं। तो दोस्तों अभी निकलता हूँ, सनसेट भी हो गया, बस क्या करना चाह रहा, अभी ऑलमोस्ट अभी डाउन होने लगा, थोड़ी देर में ये भी अंधेरा होने वाला है। तो मेरा वीडियो भी यहीं पर रखता हूँ, मेरा ब्लॉग आज के लिए इतना ही है, और फिर से मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।